हेलो गाइस, आज का वीडियो है फॉरवर्ड एंड रिवर्स स्टार्टर का पावर वायरिंग डायग्राम। जो फॉरवर्ड रिवर्स स्टार्टर का कैसे पावर वायरिंग होता है मैं आज आपको ये वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, फॉरवर्ड एंड रिवर्स स्टार्टर को बनाने के लिए अपने को दो कॉन्टैक्टर 1 एमसीबी और 1 रिले जरूरी है। ये तीनों चीज़ को लेके मैं आपको वो फॉरवर्ड एंड रिवर्स स्टार्टर का पावर वायरिंग करूँगा। देखिए, ध्यान से देखिए, ये है आर वाई और बी, ये 3 फेज है। आर वाई बी 3 फेज। इधर मैं एमसीबी बनाता हूँ। देखिए, ये एमसीबी है, 3 फेज का, 3 पोल का एमसीबी है। इधर देखिए, ये है कॉन्टैक्टर, ये फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है। इधर देखिए, ये रिवर्स कॉन्टैक्टर है, ये रिवर्स कॉन्टैक्टर है। ये मोटर है। ये रिले है। देखिए, ध्यान से देखिए, ये रिले, ये रिले, ये मोटर। उसको कैसे मैं कनेक्शन करता हूँ आप ध्यान से देखिए। देखिए, ये आर वाई बी, ये 3 फेज में उठाना है, एमसीबी इनपुट में देना है। देखिए, आर उठाया और वाई उठाया, अभी देखिए, और बी भी उठाया। ये तीनों को उठा के, आर वाई बी तीनों को उठा के एमसीबी इनपुट में दिया। एमसीबी आउटपुट में निकल के ये जो फॉरवर्ड कंडक्टर का इनपुट में देना है। देखिए, आर वाई और बी, ये आर वाई और बी। उसके बाद देखिए, फॉरवर्ड कंडक्टर का आउटपुट में निकल के रिले में देना है। देखिए, आर वाई और बी। देखिए, अभी देखिए, कंडक्टर का आउटपुट में निकल के रिले में मैं दे दिया आर वाई और बी। ये देखिए पूरा डिटो, ये पूरा डीओ स्टार्टर है। ये डीओ स्टार्टर का पावर वायरिंग है। ये पूरा देखिए, ये पूरा मैं जितना अभी मैंने ड्रॉ किया, ये है पूरा डीओ स्टार्टर का पावर वायरिंग। अभी अपने को मेन चीज़ है रिवर्स कंडक्टर में। देखिए, फॉरवर्ड कंडक्टर का इनपुट में जो आर वाई बी लगाया, उसको उठा के रिवर्स कंडक्टर में आर वाई बी लगाना है। देखिए, उठाया, इधर आर के साथ आर कनेक्ट किया, वाई के साथ देखिए, अभी वाई में कनेक्ट किया, अभी बी के साथ देखिए, बी अभी कनेक्ट किया। देखिए, इधर आर वाई बी, इधर भी आर वाई और बी। देखिए, मैं ऊपर इंटरचेंज नहीं किया, अभी मेरे को नीचे करना है इंटरचेंज। देखिए, इधर उठाया, ये आर के साथ आर कनेक्ट कर दिया, ये आर वाई और बी। देखिए, अभी मेरे को इधर चेंज करना है, इधर बी है, बी, ये दोनों को चेंज करना है। देखिए, अभी मैं इसको चेंज कर दिया। अभी देखिए, इसको को वाई के साथ कनेक्ट करना है। देखिए, ये हो गया फॉरवर्ड एंड रिवर्स स्टार्टर का पावर वायरिंग डायग्राम। ये है उसका पावर वायरिंग डायग्राम। अपने ये दोनों को क्यों इंटरचेंज करते, ये आपने तो आर वाई भी लगाया, लेकिन इधर आर आर बी वाई क्यों लगाया। देखिए, इसमें क्या होता है ना, जब एक काउंटर घूमेगा, इसमें तीन स्विच होता है, 3 स्विच होता है।
एक स्टॉप करने के लिए, एक है फॉरवर्ड घुमाने के लिए और एक रिवर्स घुमाने के लिए। स्टॉप मतलब उसको स्टॉप पुश बटन है ये, उसको दबाऊंगा तो मेरा वो दो कंडक्टर बंद हो जाएगा, कोई भी एक चालू होगा ना ये बंद हो जाएगा। मैं फॉरवर्ड पुश बटन को दबाऊंगा ये मेरा क्लॉकवाइज घूमेगा। जब मैं रिवर्स कंडक्टर घुमाऊंगा ये मेरा एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। इसीलिए आपने को इधर चेंज करना है। देखिए मैं आर वाई बी लगाया, इधर मैं नीचे से आर बी वाई लगाया, नहीं तो आपने को ऊपर चेंज करना है नहीं तो नीचे चेंज करना है। ये दोनों कंडक्टर कोई भी जगह पे आपने को एक चेंज करना है, आर वाई बी दोनों को इंटरचेंज करना है। जो मोटर का टर्मिनल देखिए 00 V0 और U0 ये मोटर टर्मिनल का है। देखिए आपने को जो ये फॉरवर्ड और ये रिवर्स, ये फॉरवर्ड कंडक्टर है और ये रिवर्स कंडक्टर है। इसमें क्या है ना, देखिए ये आर और वाई और बी, ये आर वाई और बी, ये थ्री फेज लगा है। ये चालू होगा ये क्लॉकवाइज घूमेगा, ये क्लॉकवाइज में घूमेगा जब फॉरवर्ड चलेगा। जब फॉरवर्ड कंडक्टर स्टार्ट होगा ये क्लॉकवाइज घूमेगा। इसीलिए अपने को रिवर्स के लिए अपने एंटी क्लॉकवाइज वो घूमेगा। देखिए ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, ये फॉरवर्ड घूमेगा, ये क्लॉकवाइज घूमेगा, ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। उसका कनेक्शन कैसे कैसे होता है ना, देखिए ये आर में लगा दिया, ये आर है, आर के साथ आर आया, उसके जो ये जो बी है आर वाई और ये बी, इधर सिर्फ देखिए ये वाई V0 के साथ कनेक्ट है, अपने वाई को U0 के साथ कनेक्ट करना है और बी को V0 के साथ कनेक्ट करना है। और ये जब स्टार्ट होगा ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा और ये जब स्टार्ट होगा ये क्लॉकवाइज घूमेगा। इसीलिए अपने को रिवर्स और फॉरवर्ड कंडक्टर में ये जो आर और वाई और बी ये तीनों फेज है, तीनों फेज को कोई भी दोनों को इंटरचेंज करते हैं। इसीलिए अपने को फॉरवर्ड रिवर्स स्टार्टर में देखिए रिएक्टर में अपने यूज करते हैं, एनएफडी में यूज करते हैं। ये है उसका पावर वायरिंग डायग्राम। मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फॉरवर्ड रिवर्स स्टार्टर का कंट्रोलिंग वायरिंग डायग्राम बारे में। चलिए तब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक बाय बाय।